अरे वीडियो बना रही हूँ और क्या कर रही हूँ? क्या हो गया? नमस्कार दोस्तों। नमस्कार दोस्तों को। नमस्कार दोस्तों। हैप्पी न्यू ईयर दोस्तों नया साल मुबारक हो। दोस्तों हेमा बोल रही है नया साल मुबारक हो। छोटी नंद है मेरी और बीच वाली को तो आप जानते हो और इनको आप और ज़्यादा जानते हो। इनको और ज़्यादा जानते हो। नया साल मुबारक हो धूप में बैठ के नया साल मुबारक कह रहे हैं ये दोस्तों। नए साल मुबारक। अरे मनीषा दिल नहीं कोना के हैप्पी न्यू ईयर हैप्पी न्यू ईयर दोस्तों। नए साल मुबारक हो। मेरा फोन खराब हो रहा है, वो फोन बात इनर फोन खराब है रो यूँ बाद में करी तुम इंतजार करिए ताले इंतजार करो। हमारे पास फोन नहीं छो हम कर हमारे पास फोन नहीं तो हम फोन कर करो जेपा फोन सुन करा ना हम सुनी चलिए जी चलिए सेको धूप खाओ। चलिए जी ओके। भाई धूप खा रहा है हमारा जी। तो ठंड कितनी हो रही है भाई? अरे नया साल मुबारक नहीं बोलेगा किसी को? नया साल मुबारक बोल दे। अरे सोच में पड़ गया यार, ये तो ऐसी बातें बनाता है और नया साल मुबारक नहीं बोल रहा किसी को। चल ठीक है, खा ले धूप खा ले। ठंड कितनी हो रही है तो बता दे। हवा है ना? कितनी? बहुत हवा है। चल फिर ठीक है ठीक है खा ले धूप खा ले। दोस्तों आज जा रही है हेमा और लेने आए हैं जवाई जी और बहुत जल्दी मचा दी इन्होंने। मैं ठीक से वीडियो भी नहीं बना पाई। जल्दी चलो कह रहे हैं ये तो चलो फिर ठीक से जाना। बाय बाय जवाई जी। आप कुछ कहना चाहोगे? आप कुछ कहते नहीं हो कभी कैमरे पे। नहीं लेट हो गए हो क्या? अच्छा नहीं मिलेगी ना वहाँ गाड़ी में। अच्छा चलो ठीक है। ठंड भी हो रही है ज्यादा। जीतू हाँ जा रहा तू? जा रहा दोस्तों के लिए बोल कुछ। मैं जा रहा हूँ बोल दोस्तों मैं जा रहा हूँ, अगली बार आऊंगा। कुछ तो बोल दे। बोल यार, दोस्त नाराज हो जाएंगे। इतना प्यार करते हैं तेरे से। दोस्तों मैं लाऊंगा, गर्मियों की छुट्टी में खाऊंगा। अच्छा और भास्कर भाई तू ही कुछ बोल दे। हैं? नहीं कुछ नहीं बोलना। अच्छा चल बाय बाय तो बोल दे फिर कुछ और। बाय। चल फिर ठीक है ओके ओके बाय बाय। ठीक है फिर ये है नानी, वो है मेहुल छोड़ने आया बच्चों को। बाय बाय। ये है नानी। ये है नानी ने कुछ बोलना है। ए बच्चों आज मेरी हिमा जा रही है हफ्ते में अपने ससुराल। बच्चों का ऐसा ही है फिर थप्पड़ थप्पड़ मच जाती। जाओ चलो करके जल्दी मचा दी हूँ। जाना ही अपने घर। ठंड इतनी हो रही है और क्या बोलूँ। ठंड बहुत हो गई। ठंड से ऐसे गुड़गुड़ा। ठंड बहुत हो गई। चलो ठीक है ओके। चलो जी चलो ठीक है ओके। दोस्तों बहुत ठंड हो गई है, बहुत ज़्यादा। बुढ़े बाड़ी बैठे हैं यहाँ, बिस्तर में कुकड़ी रखे हैं ये कुई कर रहे हैं। एक इधर बैठे हैं, ये भी कोई कर रहे हैं। ये कह रहे हैं खांसी हो गई चू कर रहे हैं ये चू कर रहे हैं। बहुत ही ठंड हो गई है, बहुत ज्यादा हो गई। ठंड बहुत हो गई भैया। खांसी हो गई भैया। ये दवाई बता दियो रे। कैसे बताओ जरा, कैसे खांसी दूर होगी? जरा घरेलू नुस्खे बताओ। सब हम इस टाइम पे जो है बहुत खांसी जुकाम बुखार सब चल रहा है। तो ये आए हैं। क्या करूं? हलवा से खाऊं, सूप से पीऊं।
तो कल शाम को खाया था हलवा, कल शाम को खाया था हलवा, आज खा रहे हैं। हाँ बेटा, आज खा रहे हैं, आज सूप बना रहे हैं। लेकिन ये जब क्यों हलू जब खो किससे ठीक होगा? क्या बनाएगी बहू मेरी बताना? सूप बनाएगी, हलवा बनाएगी, क्या खिलाएगी? कैसे ठीक होगा? कैसे ठीक होगा? क्या करूं? क्या करूं, क्या जो नहीं करूं? क्या जो नहीं करूं? कुछ अंदाजे नहीं आ रहा है, ऐसे बैठे रहो, अंदाजे नहीं आ रहा। अरे मैंने सोचा तुम लोगों को बताओगे कि खांसी जुकाम कैसे दूर करना है, तुम तो खुद ही कह रहे हो ऐसे। अरे बता, ये तो मैं पूछ रही, बताओ तो कैसे ठीक? दोस्तों आप बताइए क्या करना चाहिए? अरे दोस्तों ऐसा करो, हलवा पियो, हलवा से ठीक नहीं होता, सूप पियो, ऐसे ही करो। मैं सूप से नहीं ठीक हो तो फिर? मैं तो कह रही ऐसे ही करो, ऐसे बाकी ही करो। मगर के अंदाज नहीं आ रहा है। कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होता, रजाई ओढ़ लो, रजाई ओढ़ लो, चलो ऐसे ही करो। ऐसे ही करो। घरेलू नुस्खे किसी को, दोस्तों को, या सूप या हलवा खाओ या तो कमर में सो जाओ। हाँ और क्या हम बुढ़वाड़ी आखिरी हल जाओ ना, नाते नागे नहीं है तुम लोगों को। नाचन बन रहो। अच्छा यीशु में और प्रोग्राम होता तुम यार। इनको लगे पता नहीं छू के खान चाहे के नहीं खान चाहे, पता छूंगे और के नहीं के खांसी जुकाम में, खांसी जुकाम में अपना ना करे हलवा बनाओ, हलू बनाओ रे, हलू खाओ, ननाओ हलू खाओ, मतलब खाए हलू हलू। बताओ हलू लगे कद्दू हो यार, मॉडल हो, पतावला हो, सूजी कला हो, कौन हलू खाना या तो बताओ। पिशो चाह जा, बताओ पीनी है। ये मुठ पीछे बनाओ, जैसा सूप जैसा बनाओ, दी चम्मच घी जैसा तेल बना, क्यों एक चम्मच धरो, दी चम्मच घी डालो, पूरा खा से जाओ ना घी तो कोई जरूरी नहीं क्यों कम जा रही है? हाँ। बताओ सूप पियो रे, ननकिनाओ मेरा सब लाल की कैसा मान जाओ, मतलब पिमरे फुल बॉयल सूप पिया मरे हमको, तबला खास बोल जाओ मरे, क्या करूं? तुम लोग पियो, सूप पियो, और गाजर टमाटर प्याज का वो बनाओ, सूप बनाओ, हलवा का सूप बनाओ। किला साल काढ़ा नहीं पी मैं, काढ़ा लीजिए नहीं बता रहा है कि काढ़ा तो ये साल पीने नहीं मरे कोई, अजल के न्यूज नहीं आम रहे ने, काढ़ा पियो काढ़ा पियो, काढ़ा नहीं पी मरे, काढ़ा पियो खा सब तो। गाँव में कुरकुर ले रहे। हाँ वो कैसी दालचीनी अदरक, काढ़ा तो दालचीनी अदरक ये हो पे, काली मिर्च सौंठ वोंठ कूट काट के उसे भी खा। गौलेसी गया इनका। हाँ, मेरे भी गौलेसी के। इन्होंने गौलेसी को। हाँ मेरे गौलेसी को। मेरे गाँव में अगन पचन पी रहे। अरे ना गाँव बच्चे में अच्छा खांसी उठ रहे तो ऐसे से पिना खाए को कोई लागे मैं। इन्हों गाँव बच्चे में पी रहे। इनको हो रही है धचकी वाली खांसी है, अचानक से उठने वाली, अचानक से उठने वाली। पता नहीं जिला ऋषि ने दीवार फोन करे नहीं, बड़ी नंद पता नहीं क्यों गुस्सा हो गई, दोबारा फोन करा उठाया नहीं साल का। अच्छा मैसेज दे रहे हो? और ये बात फरीदाबाद दराना करो उन्हें नहीं उठाई। अच्छा मैसेज दे रहा, मैसेज भला रहा नई साल को मुबारक हो तुम, जो नहीं उठाना जन उठाए। नहीं उठाना जन उठाया, मुबारक हो, भला रहा। और उन्हें बसंती करो, उन्हें नहीं उठाए, ये पार्वत बोलो उठाओ। अच्छा और क्या देना सो नई साल मैसेज? नई साल मसी है सुबह सब भला रहा, और फोन उठा सा नहीं उठा सा जे कसा करा। फरीदाबाद दरानी नहीं उठाई, उन्होंने करनी से। नई साल में कहनी के कौन था? अरे के कोनो सब भा ले रहा है, नई साल आने सब हैं। और मेरे बच्चों और टाइम पार बनाओ, हेलो बनाओ, जैसे जाओ खाने हो खाली बनाना। देखो भाई देखो, हेलो हेलो बनाओ, पैसे जाओ, खान पान पर ध्यान दो। हलवा खुशबू लीजिए, खाना में शेजाओ को बनाओ, छोड़ दियो। हलू बना पर ढक में हलू को ढक में से जाओ, हलवा बनाओ ढक में से जाओ, और वो खुशबू ले ठीक आ जाओ।
हलू बना बे गुड है कि ठीक बे भली का बे पजे तुम से जाओ से जाओ और क्या गीत सुना दियो पे नई साल में तुम दगड़ा के किला नहीं भेजा ना दगड़ा भेजाओ फूलो हाँ वो वाला जया फूलो चंपा फूलो सरसों फूलो चैता तेरा बाटो देखी देखी उम्र कटिए मैता। अच्छा यो छियो हाँ यो बाटो कहाँ जाचो हो सुरासुरी देवी को मंदिरा। हाँ यही था हाँ, यो बाटो कहाँ जाचो हो सुरासुरी देवी को मंदिर। सरसों फूलो जया फूलो क्या कहनी चंपा सरसों फूलो चंपा फूलो जया फूलो चैता तेरा बाटो देखी देखी उम्र कटी मैं तो रह गई उन्हीं बोला हाँ है ने उन्हीं घर अच्छा और पहली बार इसके यहाँ पर जब आना जब वो सारे बाटपन दैन बुधवा आना पर जो फूल जाएंगे हो तब बाट देखी नहीं बोली अच्छी सुनी मैथ कब हाँ तब सब फूल गए बाटपन वो आए नहीं बोला जया फूलो चंपा फूलो सरसों फूलो चैता तेरो बाटो देखी देखी उम्र कटी मैता अच्छा बुला दी नहीं आए। अच्छा पहली पे मैं को जांची यार तुम लोग पहले माता ना जी मैं ज्यादा रही थी अब अब नहीं जान मैं अच्छा जामो भल सचिया को भल होना तब रहना मैं ज्यादा रही थी। अच्छा मैं सारे दिवाई हम बरी मैं तो 3 महीने 4 महीने 6 महीने मैं रही है। अच्छा जो तू तब डाले तो बहुत को खा ले लो मेरे दीदी 3 डाल खींच के कोड़ा खाई करो खोटा लट को दौड़ाई दो का बाजारा शर्मा क्यों रही है ऊपर को देख शर्मा क्यों रही है फिर तू ऊपर को क्यों नहीं देख रही ऊपर से देखो अरे ऊपर सामने देखिएगा चिड़ा छठ को छोड़ो लट को दौड़ाई दो का बाजारा ओ बना दो का बाजारा बना दो का बाजारा लटका छोड़ा छटका छोड़ा चिड़ा छटका छोड़ो लटको दौड़ाई। अरे ये नाना हमको कुछ नहीं मिला समझ में नहीं आ रहा है इसका क्या मतलब हुआ है मतलब मंगले नहीं सब क्या फिर जाओ इनको मतलब पता नहीं हुआ और गीत आने रहे अब नाचना श्वांच में नाने दनागे लटका छोड़ो पटका छोड़ो क्या देव का बाजार चिड़ा छठ को छोड़ो लट को दौड़ाई दो का बाजारा बना दो का बाजारा सीधा छटका छोड़ो लटका 2-2.5 में लटका जोड़ी छू हाँ दोस्तों ये कह रहे हैं कि हम हलवे से भी हमारा गला ठीक नहीं होगा और हलवा ठीक नहीं होए सूप अल्लाह ठीक नहीं होन दारू पीनू बल दारू पीना बाद कर में ही हूँ के पत के कुटुक दी जाओ के पत रम पे शुभ लोग है मगमरे के कुटुक दी सकी उल्टी को तुम्हार बोले चल तुम्हार बोले चल एक बोर्ड दी सकी तुम्हार बोले जाल है खास जुकाम बोले जाल में बद्दी को फोन में जाले तो क्या हो गया फिर पद्दी फोन में जाले जान बोतल जालो ले थे इनुल रमला पीण है और बजा डरन लो है ये फोनम नजल भी फोनम नजल मैं ना फोन में जाले मगर ये दारू पे मांगे जगह क्या वो कोई के सब खास करने अरे तुम वो दही तो और भाई केले रमल तो ठीक है जाने ठंडे नहीं है जाना ठीक रम पे ठीक हो बल अब चला है ऐसा कोनो चला ये गुडू रम पे दे तू आज अल्लाह गमछा कि वो इतना है जाना आप गमछा आप खुल पे मांगम छा तुम है सुनी जालो आप देखो हम सुनी जालो चलो ठीक चुप है मैसेज
अब नहीं तुम्हार मैसेज नहीं गो एजाल अब तुम हो रहा मैजाल एजा मी अब मैं क्या करूँ अब मी को क्या होगा तुम बोएगा तुम दोस्तों मैं बना रही हूँ सूप। कल बनाया था हलवा, आज बना रही हूँ मैं टमाटो सूप। टमाटो सूप बना के पिलाती हूँ, देखती हूँ गला ठीक होता है नहीं होता है। छो रम अपन जवे हैं भैया हैं ना निमंगवाना ना ना रम मगाने बाप निमंगानी अरे बता दे जो है कल ओसे के बुलाए लेन तू ओसे उसे रम मंगा मर है खाइए तो बुलाने की क्या बात कि मैं सास नहीं छू कोई और छुओ मैं सास नहीं बुलाम रहा कोई और बुलाम रहा